सो गाइस अस्सलाम वालेकुम शबाई हम ब्लॉग 15 बैक करेंगे न्यू वीडियो के। ऑलराइट गाइस, तो फाइनली आ गए ब्रांड न्यू ब्लॉग के साथ में। हमें चेक कर रहे हो गाइस, अभी निकल रही छोटी सी राइड पर। सो गाइस अभी निकल रहे सर्कल पे, फिर वहाँ से कहाँ जाएंगे पता नहीं। बड़ा ज़्यादा ही लंबी राइड नहीं है गाइस, आज ही छोटी राइड होंगी गाइस। नॉर्मल ब्लॉग होगा एकदम नॉर्मल सब में, बट नॉर्मल ब्लॉग में कुछ तो बॉम्ब करेंगे, इतना भरोसा है खुद के ऊपर। ये चेक करो गाइस, वो चेक करो गाइस, ये अलग ही क्रेज़ है यार। RX 100 का अलग ही क्रेज़ है गाइस, अलग ही क्रेज़ है। सो गाइस यार एक बंदे का फ़ोन आ गया था यार, वो भी आ रहा राइड पे। बाकी गाइस ये चेक करो, ओ गाइस यार फ़ोन हिल रहा है मेरा बहुत। सेटअप हिल गया गाइस शायद, वहाँ पर रुक के सर्कल प्ले करिए गाइस। अभी यहाँ पर कहाँ रुकी है, ट्रैफिक तो चेक करो कितनी है। बाकी गाइस मैं आपको एक बात बताता, रुका एक मिनट, मुझे यहाँ से निकल दो सिर्फ, और रास्ते सुकून से बात करेंगे आप। मुझे यहाँ से लेफ्ट मारना है अभी। ये चेक करो गाइस कहाँ से निकली है। आपको कोई एकदम पर्सनल बात बतानी है, ऐसे एक मिनट रुको, बहुत हाथ क्या। हाँ गाइस, पुणे में ऐसे कोई मोटर ब्लॉगर आ गए गाइस जो गिव अवे करने वाले। गिव अवे गाइस, ब्लॉगर्स आजकल गिव अवे करने लग गए। गिव अवे समझ रहे हो तुम? पहले लोग बोलते गाइस अभी गिव अवे करने वाले, फिर जब भी गिव अवे करने फिर बोलते गाइस क्रैश हुई गाड़ी, ऐसा हो गया वैसा हो गया, अभी पैसे नहीं करने के लिए। गाइस जब ताकत नहीं होती ना करने की, तो बोलने की ताकत भी रखना चाहिए इंसान ने, समझ रहे हो ना? जब इंसान करने की ताकत नहीं रखता ना गाइस, तो बोलने की ताकत भी नहीं रखना चाहिए इंसान ने। फालतू ही कसा के ना यूट्यूब पे बकवास नहीं करना चाहिए गाइस, फालतू में खुद की इमेज हम रख लेते हैं गाइस। हम बोले हम ये कर रहे, बोले क्या बोलते हो द फक मैन। फिर फोन आया गाइस, फिर फोन, आज फोन पे फोन आ रहे, क्या बात है। जाए दो गाइस, कट हो गया फोन, छोड़ डालो, जाकर चेक करेंगे किसका फोन है किसका नहीं। हाँ ऑर्गेनिक भी उसने कमा सकते गाइस, जब भी गिव अवे कर रहे हैं तो लोग हमको देखेंगे ना। गिव अवे कर लोग हमको देखेंगे गाइस। सलाम वालेकुम। सो गाइस ये चेक करो, अब निकल गए फटाफट। अभी बंदा मिल गया आप लोग यहाँ पे गाइस। आराम से चलना पड़ेगा, एकदम आराम से चलना पड़ेगा एकदम, बिकॉज पीछे बंदा बैठा है मेरे यहाँ, मैं गाड़ी नहीं भगा सकता अभी। थोड़ा पीछे लेके बैठो, तुम्हारा मुंह को हेलमेट लगेगा मेरा। क्या हो रहे? सर है ना सर, हाँ। तो दूर लेके बैठो, गिरेंगे तुम। मैं गाड़ी नहीं भगाऊँ, टेंशन मत लो, आराम से बैठो। हाँ ऐसा कंधे बात रखो मेरा। ऐसा कोई ना बंदा बैठता मेरी गाड़ी पे ऊपर, टाकी कुछ पकड़ रहा है मेरे को, तो मेरे को पकड़ रहा है। भाई पीछे गाड़ी देखो, गाड़ी आ रही है, वो चेक करो भाई, वो चेक करो ऐसा। तो आइए चेक करो, अभी हम पहुँच गए ऐसी कुछ जगह पे, मिला मीन अपने लोकेशन पे, सर्कल पे। वो चेक करो गाइस, ये अरे बाप रे भाई, ये चेक करो, वो चेक करो क्या ले गाइस। बाकी एक मिनट उतरो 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 उतरो, कुछ आपको कुछ दिखाने का है। सो गाइस MH12 वीडियो की सब्सक्राइबर्स आपको एक बात बताने बंदे, इसकी मंगनी हो गई, ये चेक करो, मंगनी हो गई इनकी गाइस, मंगनी हो गई। कुछ तो गड़बड़े कुछ तो गड़बड़े, कटिंग वीटिंग कर भी की ये चेक करो गाइस, कटिंग चेक करो बंदे की। अभी तो मेरा भाई सुधर गया अभी। बाबा ऐसे बीच बिठाना बंदे को, मैं भी चाहवा नहीं टाइम है तो बीच बिठाना गाइस। बाकी मैं चीज़ देखा इनकी, ये चेक करो, ये चेक करो गाइस, ये चेक करो गाइस, आया मुझे टायर लगा दिया इसके अंदर। सीख ले कुछ तो, सीख ले कुछ तो गाइस। बाकी यार बहुत प्यारा दिखा। बाबा ज़्यादा बाहर नहीं आ गया, ज़्यादा अंदर नहीं गया ये, क्या क्या एवरेज ड्रॉप हुआ क्या? एवरेज ड्रॉप हुआ क्या?
कितना हुआ अभी निकला नहीं लेकिन डाउन तो हो गया क्योंकि अभी 2 दिन पहले टाकी गाइस? बाकी यार बहुत प्यारी दिखी गाड़ी यार, कसम से। कितने का मिला टायर ले लिए फ्री में था भाई? यार गरीबों को कुछ भला कर दो यार। दोस्त अपने यार भाई अपने तो जाना भाई गाइस ये चेक करो अपनी गाड़ी यार, बहुत प्यार लगा टायर यार। ये सोचो गाइस, ये देखो इतना लगा हुआ, इतना। ये चेक करो। क्या मालूम कुछ बंदा ना पिटा के दिखा दो, चैलेंज है गाइस। मैं क्या बोल रहा हूँ, और पुणे में आजकल ब्लॉगर है ना पुणे में, व्यूज ना आ रहे, गिव अवे कर रहे, गिव अवे कर रहे, गिव अवे। कौन हाय कोई ब्लॉगर, नाम नहीं लेंगे। ले दे भाई, हमारी तो नहीं इतनी हैसियत, अभी तो हम गरीब। ऑर्गेनिक व्यूज ना आए तो गाइस व्यू का हमारे व्यू। गाइस ये चेक करो गाइस, ये टायर चेक करो, ये टायर चेक करो, वो चेक करो, वो चेक करो गाइस, वो चेक करो, वो चेक करो गाइस, कहाँ से निकल रहा है वो चेक करो गाइस। टायर कसम से गाइस, वो चेक करो गाइस। गाइस तबाही राइडिंग गाइस, ये चेक करो। गाइस यहाँ पर हमने एक गाँव बनाया था, से तो यहाँ पे रोड वहाँ पे होता था गाइस। हाँ यहाँ से गए। तो गाइस कैसा व्यू आ रहा है आपको? गाड़ी भगा दे मेरा कुछ ऐसा, मुझे कुछ और चलेगा बस पीछे बनना रहता है तो मुझे डर लग रहा है, इसलिए गाड़ी से लगा है। वो चेक करो अभी टायर तो और भी लगा, और भी गाड़ी में लगा सकते तो आराम से जाना पड़ेगा। पकड़, जल्दी पकड़ के बैठ, पकड़ के बैठा। सर जब पीछे नहीं गिरेगा, टेंशन मत ले। अरे इन लोग कहाँ आगे निकलेंगे आपको? आ रहे क्या उन लोग? अरे भाई साहब देखो ना उसका टायर कितना प्रॉड लग रहा है यार। वहाँ पे क्या लुक आ रहा है बाकी कितने यार। भाई बहुत प्यारा लुक आ रहा है पीछे से, बहुत प्यारा। टायर का लुक क्या दिख रहा है बाकी पीछे से, बहुत एकदम क्वालिटी आ रहा।
अबे तू है ना तू, यहाँ पे आता कंधे पे, हाँ ऐसे चल, नहीं गिरेगा, टेंशन मत ले। गाइस यार पीछे से बंदा डर रहा बहुत यार। ये चेक करो, वो चेक करो। क्या हुआ? यहाँ से उल्टा मारना पड़ेगा, इसमें उल्टा देखा ही नहीं आगे। कोई बात नहीं, यहाँ से उल्टा मारते पड़ेगा। देखिए पिक्चर कहाँ गए लोग? अबे देखा ही नहीं उल्टा मैंने यार, क्या हुआ? गाड़ी कैसे चला रहा है? इधर से भी बच गया, चला इधर से लेफ्ट साइड पे चल रहा। क्या हुआ इसका? अरे जा रहा रिक्शा वाला कितना डिवाइडर में चढ़ता था। यहाँ से लेफ्ट लेना है, लेफ्ट लेके पुल लगेगा, पुल से नीचे से लेके सीधा जाना है। चल चल चल, हवा भरेंगे बंदा तो उठ जाएगा पीछे पीछे। सो गाइस अभी जा रहे हैं आगे की लोकेशन पे। यहाँ पर इतना मजा नहीं, आगे आगे। वो चेक करो गाइस, कहाँ विली मार रहे। तो गाइस ये चक्कर ऐसी कुछ लोकेशन पे आ गए हम लोग। सो गाइस अभी रुकना, हमको यहीं पर पटामक्की से एक राउंड मार कराएंगे, आगे लोकेशन चेक करेंगे गाइस कैसे है। बाकी ये लोकेशन बहुत प्यारा लग रहा है हमको। चलो गार्डन में, ये चेक करो गाइस। Guys, it's called V Rider. You know. You know bro, I am the biggest fucker. गाइस यार बंदे जाके वन के कराओ यार, जल्दी फटाफट, जल्दी जाओ गाइस, वन के कराओ। ऑलराइट गाइस, तो चेक करो हम कब आए थे, अब रात हो गई गाइस। सो गाइस आप व्लॉग एंड करते हैं अपन। टिल देन लाइक कमेंट शेयर एंड सब्सक्राइब करो गाइस। टिल देन साइनिंग ऑफ रियान ब्लॉग 15, बाय।